जबलपुर में। कृपया ध्यान दीजिए, इटारसी से जबलपुर, कटनी, दमोह, सागर, बीना, इटारसी, भोपाल को जाने वाली इटारसी भोपाल विंध्याचल एक्सप्रेस कुछ समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 7 से चलने को तैयार है। हम आपकी सफल, सुखद एवं मंगलमय यात्रा की कामना करते हैं। May I have your attention please? 55275 Itarsi Bhopal Vindhyachal Express via